तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो है डीसी इन्वर्टर एसी है। डीसी इन्वर्टर एसी में काफ़ी ज़्यादा शोर-शराबा होता है, काफ़ी नॉइस इसमें आ रहा है। तो दोस्तों जो नॉइस है, नॉइस से आने का क्या वजह है, आज मैं आप लोगों के सामने इसे प्रैक्टिकली आइडेंटिफाई करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो इतना ज़्यादा नॉइस है, नॉइस आने से आपके काफ़ी डिस्टर्बेंस होती है। तो दोस्तों देखिए मैंने अभी इसे छोड़ दिया, छोड़ने के बाद देख सकते हैं आप सुन सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें नॉइस आ रहा है। और दोस्तों देखिए मैं अगर आपको दिखाने का कोशिश करूँ, जो रिमोट है, रिमोट मैंने ऊपर की तरफ रखा है, तो देखिए रिमोट कितना शेक होता है, कितना ये हिल रहा होता है और कितना ज़्यादा नॉइस आपको सुनने का मिल रहा है। तो देखिए अगर मैं रिमोट इसमें इस जगह से हटा दूँ तो काफ़ी नॉइस ज़्यादा बढ़ जाता है और छूने से नॉइस कम जाता है। तो दोस्तों ये रीज़न क्यों है और ये क्यों होता है, अगर आप इस बारे में पूरा जानना चाहते हैं तो आप वीडियो को आखिर तक आप वॉच करिए। आप पूरा देखने से आपको ये काफ़ी जानकारी मिल जाएगी। अगर आप एक एसी यूजर होते हैं तो आपको ये वीडियो मस्ट भी वॉच करना पड़ेगा, ताकि ये जो समस्या उत्पन्न हुई है ये सिर्फ कंज्यूमर ने खुद इसमें क्रिएट किया है। वो कैसे किया है आज मैं आप लोगों के सामने इसे प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। तो देखिए ये जो एसी है, एसी में दो तरह की जो आवाज़ है, आवाज़ हो सकता है, आवाज़ इसमें क्रिएट हो सकता है। एक होते हैं नेचुरली और एक होती है मैन मेड। तो दोस्तों जो नेचुरली जो आवाज़ होती है, जो नॉइस होती है, वो तो आसानी से ठीक किया जाता है। और जो मैन मेड होती है, जो इंसान के द्वारा किया जाता है, उसे ठीक करने में आपको काफ़ी परेशानी होती है। तो दोस्तों फ़िलहाल आप देख सकते हैं ये जो कवर है, कवर मैंने टच करने से काफ़ी ज़्यादा नॉइस जो है, नॉइस लेस हो जाता है, रिड्यूस होता है और छोड़ देने से काफ़ी आवाज़ बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये जो नॉइस है, नॉइस ये अगर बढ़ने के का कारण है, का रीज़न है, इसे जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो एक एक करके बताओ एसी के अंदर क्या होती है, एसी का जो इवापोरेटर है, इसके साथ कौन कौन से कंपोनेंट होती है, कौन कौन से कंपोनेंट, अगर आप एक यूजर होते हैं एसी यूजर, तो आप कौन कौन से कंपोनेंट को आप कम कर सकते हैं। आपको जो बेसिक्स है, बेसिक्स कम कर सकते हैं और जो इंटरनली है वो आपको नहीं करना है। तो दोस्तों देखिए ये जो एसी का फ़िल्टर है, एसी का फ़िल्टर आप बेसिक आप 15 दिन में, 1 महीने में 1 बार या फिर 2 बार आप इससे क्लीन कर सकते हैं। क्लीन करने से आपको एसी का जो परफॉर्मेंस से बढ़िया मिलेगा। इससे अलावा अगर आप कुछ भी करते हैं वो आपके लिए हानिकारक साबित भी हो सकता है, जैसे कि इस एसी में हानिकारक साबित भी हो चुका है। कंज्यूमर ने खुद इसमें बहुत सारा काम करने का कोशिश किया है। बहुत सारा काम करने के कोशिश के वजह से ही ये एसी में काफ़ी ये नॉइस आवाज़ क्रिएट हो चुका है। तो दोस्तों आपके दिमाग में एक सवाल अभी आया होगा कि कंज्यूमर ने या फिर कस्टमर ने इसमें कौन से काम करने का कोशिश की, जो इसी में इतना सारा प्रॉब्लम आ गया है, इतना सारा नॉइस इसमें क्रिएट हो रहा है। इस तरह की आपको सवाल मन में आया होगा कि कंज्यूमर ने क्या किया है। तो दोस्तों मैं बताऊंगा, अगर आप को इस वीडियो स्किप करके चले जाते हैं तो आपको पूरा जानकारी नहीं मिलेगा। पूरा जानकारी के लिए आपको वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा, आखिरी तक देखना पड़ेगा, तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और आप अगर एसी यूजर है या फिर एक टेक्नीशियन से भी एक रिक्वेस्ट है, अगर आप ये काम करते हैं तो आपको भी ये भरपाई करना पड़ेगा। और जब एक यूजर होते हैं एसी यूजर, तो आप अगर करते हैं तो आपको भी इसमें नुकसान भरना पड़ेगा, आपको ये जुर्माना भी लग सकता है। तो दोस्तों देखिए फ़िलहाल तो देखिए जो एसी के ऊपर है, एसी के ऊपर में देखा हो, ये आपके कैमरे में दिख पा रहा है कि नहीं मुझे पता नहीं। तो देखिए ये जो इसका टॉप है, जो कवर है, कवर इतना ज़्यादा शेक कर रहा है, हिल रहा है, आपस में टकरा रहा है कि इसमें से काफ़ी ज़्यादा आवाज़ होता है। तो दोस्तों देखिए अगर रिमोट के में रख के दिखाओ तो देखिए ये रिमोट कितना हिल रहा है, कितना शेक कर रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एसी कितना ज़्यादा वाइब्रेट हो रहा है। इतना ज़्यादा वाइब्रेट होने से किसी भी कमरे में अगर एसी चलता है तो उसके आसपास के जो कमरा है, कमरे में भी काफ़ी आवाज़ नॉइस होता है, नॉइस भी पहुंच जाता है। तो जिससे भी आसपास के लोग हैं, आसपास के लोगों को भी डिस्टर्बेंस होती है। तो दोस्तों देखिए मैंने रिमोट को हटा दिया, तो ये आपको जो डिस्टर्बेंस आपको देखने को नहीं मिल रहा है कि जो आवाज़ है, आवाज़ काफ़ी इसमें बढ़ चुका है। और दोबारा मैं रखूँ तो देखिए जो आवाज़ है, आवाज़ भी इसमें लेस हो जाएगा। और जो रिमोट है, रिमोट भी काफ़ी ज़्यादा शेक होना शुरू कर दिया है। तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि एसी में कितना सारा प्रॉब्लम हो चुका है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम ये कस्टमर ने खुद ही क्रिएट किया है। तो इसमें क्या किया है मैं बताऊंगा। तो दोस्तों देखिए फ़िलहाल मैं आपको बता दूं कि एसी का जो इंडोर होती है, जो फ़ैन कॉइल यूनिट होती है, फ़ैन कॉइल यूनिट के अंदर क्या होती है। एक होती है इवापोरेटर, जो कि
जो कि फ्रीजिंग होती है, जो कि कूलिंग होती है, और एक होती है फ़ैन मोटर पीसीबी होती है, और होती है रनर जो ब्लोअर। दोस्तों फ़ैन मोटर के साथ जो चिपकाया जाता है, अटैच किया जाता है, वो होता है रनर। तो दोस्तों ये रनर कहाँ होता है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो ग्रिल है, ये जो आप देख सकते हैं ये जो ग्रिल है, जिस जगह से हवा आपको सप्लाई मिल रहा है, और जो आप देख सकते हैं जो अभी ये रोटेट हो रहा है, ये होता है आपके रनर। तो दोस्तों देखिए इस रनर में क्या खराबी हो चुका है और किस वजह से इतना काफ़ी शोरशराबा हो रहा है। तो दोस्तों सारा मसला इसी में है सारे प्रॉब्लम, इसी ने सारे प्रॉब्लम को क्रिएट किया है। तो दोस्तों कैसे किया है देखिए, इसमें ये जो आप सारे ब्लॉक देख सकते हैं, आप एक एक करके देख सकते हैं कि जी 1 2 3 4 करके ये जो रनर होती है, इस रनर में काफ़ी ब्लॉक होती है। अगर ये ब्लॉक 1 2 ब्लॉक इसमें टूटने से आपके एसी में कोई भी दिक्कत नहीं होती है, और इससे भी ज़्यादा अगर ये ब्लॉक टूट जाता है, टूटने के वजह से काफ़ी इसमें नॉइज़ क्रिएट होगी, और जो रनर है, जो ब्लोअर है, ब्लोअर इम्बैलेंस हो जाएगा। इम्बैलेंस होने के वजह से ये प्रॉपर तरीके से ये चल नहीं पाएगा, एक तरफ ये ज़्यादा चलेगा या फिर एक तरफ ये कम चलेगा। तो दोस्तों देखिए ये पूरा इम्बैलेंस हो जाएगा। इम्बैलेंस होने के वजह से आपको इतना ज़्यादा नॉइज़ आपको मिलने को मिल रहा है। और ऐसे भी होता है, अगर ये जो ब्लॉक है काफ़ी ज़्यादा टूट जाता है, जब एसी को ऑन किया जाता है तो देखा जाता है कि ये जो रनर है, रनर इवेपोरेटर में जाके ये संघर्ष करता है। संघर्ष करने से इसमें जो ब्लोअर है, ब्लोअर ये दो हिस्सों में ये बढ़ जाता है या फिर उस जगह से टूट जाता है। तो दोस्तों फ़िलहाल इसमें टूटा नहीं है, पर देखिए ये जो आप ब्लॉक देख सकते हैं कि 1 2 3 4 इसमें ब्लॉक है, ब्लॉक अभी टूट चुका है। तो ये जो कंज्यूमर है, कस्टमर खुद इस जगह उसने क्लीन करने का कोशिश की है, एसी रनिंग रख के एसी ये चलना स्थिति में जो कंज्यूमर ने क्लीन करने का कोशिश किया है। तो दोस्तों उसके जो उंगली इससे टकरा जाता है। टकराने के वजह से ये जो ब्लॉक है, ब्लॉक एक एक करके 7-8 ब्लॉक इसमें टूट चुका है। 7-8 ब्लॉक ये टूट जाने के वजह से इसमें काफ़ी ज़्यादा शोरशराबा होती है, काफ़ी नॉइस होती है। तो दोस्तों अभी ये एसी चलने के लायक में नहीं है या चलने की स्थिति में नहीं है। अगर आप इस एसी को चलाते हैं तो आपको ये प्रॉपर बैलेंस नहीं है। प्रॉपर बैलेंस ना होने के वजह से आपके जो इवेपोरेटर है, इवेपोरेटर के साथ टकरा सकता है। टकराने से आपके जो एसी है, एसी का ये ब्लोअर ये 2 हिस्सों में ये बढ़ सकता है। तो दोस्तों देखिए फ़िलहाल आप जो एसी का ब्लॉक है, एसी का ब्लॉक आप देख सकते हैं, जो रनर है, जो ब्लोअर है, ब्लोअर में आप ब्लॉक देख सकते हैं, ये काफ़ी ब्लॉक टूट चुका है। तो दोस्तों इसे खोल के आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। रिप्लेस करने से आपको सारी जो प्रॉब्लम ये दूर हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए ये जो ब्लॉक है, ब्लॉक 1 2 3 करके कितना इसमें टूट चुका है, और मैं आपको घुमा के दिखाऊँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि दूसरा पार्टों में भी ये काफ़ी टूट चुका है। तो दोस्तों देखिए आप देख सकते हैं इसमें कितना 3, और इसमें देख सकते हैं 4, ये 4 8 और एक देख सकते हैं 1। तो दोस्तों इसमें कुल मिला के 8 इसमें ब्लॉक इसमें टूट चुका है। टूटने की वजह से ये काफ़ी इसमें नॉइस क्रिएट होता है। तो दोस्तों देखिए देख सकते हैं ये होल है जो फैन मोटर के साथ चिपका होता है, जो स्क्रू की मदद से इसमें अटैच किया जाता है। आप स्क्रू देख सकते हैं, अगर ये भी लूज होता है किसी कारण तो भी आपको इस तरीके का नॉइज़ आपको सुनने को मिला है। फ़िलहाल इसमें तो कोई इस तरीके की प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों देखिए मैं और एक ज़रूरी से आपको दिखा दूँ, इसमें एक पार्ट्स कोड होती है, इसमें कोड होती है। अगर ये इस कोड आपके मोटर में नहीं होता है, जो ब्लोअर है ब्लोअर में नहीं होता है, तो आपको इससे मैच करने में काफ़ी दिक्कत होगी। सेम टू सेम आपको रनर या